तो दोस्तों, ये मैंने एक इंक्लोजर बनाना शुरू किया है जो बहुत बड़ा है, जो 4 फीट बाय 15 इंच बाय 16 इंच बाय 48 इंच वाला है, जिसमें एक पूरा 4 बाय 8 का प्लाईवुड का सीट यूज़ हुआ है और जिसमें मैंने ये 3 पार्टीशन बनाए हैं। जो पहला पार्टीशन है ये एक 12 इंची सब ऊपर 12 इंची ऊपर के लिए है, दूसरा ये पार्टीशन 12 इंची ऊपर के लिए है और तीसरा ये पार्टीशन जिसमें एक 8 इंच का मिड रेंज आएगा और उसमें मैं एक 12 इंची वूफर जो 150 वॉट का है वो मैं यूज़ करूँगा। दूसरे में भी एक 12 इंची 150 वॉट का वूफर यूज़ करूँगा और उसमें एक 8 इंच 150 वॉट का मिड रेंज का स्पीकर यूज़ करूँगा। ऐसे ही मैंने पूरा इंक्लोज़र तैयार किया है इस तरह से। और इसके ऊपर का ये कवर है, इसमें मैंने ये 3 पार्टीशन बनाए हैं, तो जिसके ऊपर ये इसके ऊपर स्पीकर वूफर जो है जो उसके ऊपर फिट होगा और ये भाग है ये उसके आगे का भाग है, ये भाग इसके ऊपर से वूफर पूरा अंदर लेवल में आ जाएगा तो बाहर नहीं दिखेगा। इस तरह से ये पूरा डायग्राम बनाया है। अभी उसमें हॉल बनाने का बाकी है, तो अभी उसके हॉल बनाएंगे। और यहाँ दो 4 2 6 वेंट के छोटे 1.25 इंच के हॉल वाले पाइप आएंगे। तो इस तरह से ये पूरा डायग्राम बनाया है। तो मैं उसके ऊपर स्पीकर लगा के आपको बता देता हूँ कि कैसे स्पीकर उसके ऊपर आएंगे। तो आप ये देख रहे हैं इस तरह से ये 2 वूफर, एक मिड रेंज स्पीकर और एक ट्विटर इस तरह से लाइन में आएंगे। ये 2 12 इंची है, एक 8 इंच का है और एक 4 इंच का ट्विटर है। इस तरह से ये पूरा प्लान सेटअप किया है। तो अभी उसका हॉल काटने के लिए बाकी है, तो उसका हॉल काटेंगे। तो मैं वो स्पीकर को उल्टा करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये दोस्तों 4 स्पीकर और एक स्पीकर और वूफर को मैंने उल्टा कर दिया है यहाँ पर, जो आप देख सकते हैं। ये 6 ohms का है और उसमें 120 mm का मैग्नेट लगा हुआ है, 150 वॉट का है। ये बिसॉन कंपनी का है, 8 इंच का, उसमें 12 इंच का उसका साइज है। और दूसरा भी यही है, कोई लेबल नहीं, लेकिन ये बिसॉन कंपनी से मैंने लिया था। ये भी 150 वॉट का है और उसमें भी 120 mm का मैग्नेट लगाया हुआ है। और ये तीसरा है, ये भी मैंने ऑर्डर से बनवाया था, उसका भी 150 वॉट है और उसमें भी 120 mm का मैग्नेट लगाया हुआ है। और ये ट्विटर है 60 वॉट का है, जो मैंने ऑनलाइन से ख़रीदा था। तो ये सारे इस तरह से उसमें फिट करने का प्लान है। तो ये 2 6 इंच वाले हैं, 2 सीरीज में मैं लगा दूंगा, जिससे 6 ओम और 6 ओम 12 ओम्स हो जाएंगे। और ये डायरेक्ट लगा दूंगा 4 ओम्स का, और ये भी डायरेक्ट लगा दूंगा। ऐसा मेरा प्लान है। तो इस तरह से ये सारा प्रोसीजर बनाया है। देखते हैं कैसा काम करता है। मैं पहली बार इतना बड़ा इंक्लोजर बना रहा हूँ, तो अभी देखते हैं कैसा बनता है। तो आगे के हो जाने के बाद मैं आगे का वीडियो बनाऊंगा कैसा रहता है।
मेरे पास ये एक नेटवर्क कार्ड है, बहुत पुराना है, 35-40 साल पुराना है, जो मेरे फादर ने ख़रीदा था। ये टोटली इम्पोर्टेड है। ये मैं लगाने का सोच रहा हूँ। इसमें 2 वूफर लगा सकते हैं, 2 मिड रेंज लगा सकते हैं और 2 ट्विटर लगा सकते हैं। और उसमें ये इस तरह के सारे कैपेसिटर दिए हुए हैं जो 27 UF 63 वॉट के हैं। बाकी के 4.4 UF 63 वॉट के हैं और बार 12 UF 63 वॉट के हैं और 24 UF 63 वॉट के ऐसे कैपेसिटर उसमें लगाए हुए हैं। और तो ये 2 वूफर और मिड रेंज के लिए बनाया हुआ है। तो मैं ये लगाने का सोच रहा हूँ, लेकिन मेरे पास एक ही है, दूसरा है नहीं। ये ऐसे तो मेड इन जापान का बनाया हुआ है, इतना मुझे पता है। तो इस तरह से ये पूरा उसका नेटवर्क कार्ड बनाया हुआ है, जो स्पीकर, वूफर, मिड रेंज और ट्विटर को डिवाइड का साउंड डिवाइड करता है। तो ये मैं लगाने का सोच रहा हूँ, कैसे वर्क करता है ये भी थोड़ा क्लीन करना पड़ेगा उसको। तो ये लगाने का मैं सोच रहा हूँ, जो आपको पूरा उसका नक्शा दिखा दिया कैसा है ये। उसमें ये अच्छा है कि 2 वूफर, 2 मिड रेंज और 2 ट्विटर लगाने का सिस्टम दिया है। एक दूसरा मेरे पास नेटवर्क कार्ड है, वो ये YP कंपनी का है, बहुत पुराना है। इसमें भी एक छोटा सा वूफर और ट्विटर लगाने के लिए है, लेकिन बहुत छोटा है। तो मैं उसको मिड रेंज के स्पीकर के साथ या ट्विटर के साथ लगाने का ट्राई करूँगा। उसमें ऐसे नॉन पोलर 50 वोल्ट 16 MFD 50 वॉट का उसमें नॉन पोलर कैपेसिटर दिया हुआ है। और ये छोटा सा YP कंपनी का ओरिजिनल कॉइल दिया हुआ है। अभी तो मिलता नहीं होगा, लेकिन ये मेरे पास था तो मैंने उसको भी लगाने का सोच लिया है। देखेंगे पूरा बनेगा तब फिर से वीडियो बनाऊंगा, क्या किया क्या नहीं किया वो फिर से मैं आपको दिखाऊंगा। ये नेटवर्क लगाया हुआ है इसके अंदर, जो रियलिस्ट कंपनी का मेड इन जापान का है नेटवर्क। तो मेरे पास एक ही है तो मैंने लगाया है। इसमें 2 वूफर, 2 ट्विटर और 2 मिड रेंज लगाने का सिस्टम है उसके अंदर। दोस्तों, इस तरह से मैंने ये पूरा जो राउंड सर्कल काट लिया है, ये आप देख सकते हैं। जो पीछे जो मैंने MDF का जो टुकड़ा करके लगाया था सारे, उसमें होल आ गया है। तो इस तरह से ये पूरा सेट हो गया है। ऐसे तो मैं पूरा पीस लगाना चाहता था, लेकिन मैंने सोचा ऊपर लगा देंगे। ऊपर लगाने से उसकी थिकनेस बहुत बढ़ जाती थी, इसलिए फिर अंदर लगाने का सोचा। तो फिर ऐसा आइडिया करना पड़ा। ये सारे सर्कल मैंने काट के रखे हैं। देखो अंदर प्लाईवुड है, इसके ऊपर MDF है। ये मैंने पूरा MDF और प्लाईवुड दोनों मिक्स करके ये पूरा बनाया है, कि मेरे पास पूरा MDF था नहीं, इसलिए मैंने प्लाईवुड और दोनों मिक्स करके बनाया है। इस तरह देखो, ये प्लाईवुड और MDF दोनों मिक्स करके बनाया। अभी मैं इसके ऊपर स्पीकर सेट करके आपको दिखा देता हूँ स्पीकर कैसे लगेंगे, क्योंकि अभी उसमें स्क्रू नहीं लगा है तो उसको मैं खड़ा नहीं कर सकता। इसलिए ये पीछे का भाग है, ये पीछे जाएगा। इसके ऊपर के साइड में स्पीकर आएंगे, ये स्पीकर को होल्ड करेगा। तो अभी ये देखते हैं, पूरा होल्ड करने में 4 घंटे लग गए पूरे राउटर से होल्ड करने में। जब भी उसके ऊपर स्पीकर लगाते मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों ये पूरा सेटअप हो गया है। पूरा ये लेवल 2 लेवल आ गया। देखो ये लेवल 2 लेवल आ गया, इससे अच्छा दिखता है। देखो ये
पूरा साइड में लेवल में आ गया। अभी 18 mm का ये यूज़ किया होता तो बहुत थोड़ा नीचे जा सकता था, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। फिर भी ये 12 और 12 24 mm का ये यूज़ किया है स्पीकर के लिए। ऊपर 18 ऊपर ज़्यादा चाहिए, लेकिन चलता है, कोई बड़ी बात नहीं है उसके अंदर। तो ये इस तरह से ये पूरा सेटअप होगा, ये आप देख सकते हैं। ये पूरा सेटअप टावर स्पीकर, बहुत बड़ा टावर स्पीकर इस तरह से बनेगा। तो अभी उसको स्क्रू लगाएंगे, फिर उसके ऊपर ये पूरा यहाँ पूरा जॉइंट करना पड़ेगा पूरा। तो बाकी का काम बाद में करेंगे, अभी यहाँ तक का काम ख़त्म हुआ। कोई ज़्यादा महंगे ऑफर नहीं लगाए, क्योंकि ज़्यादा महंगे लगाते तो बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता है। लेकिन ये भी विसोन कंपनी के अच्छे ऑफर हैं, और मिड रेंज भी अच्छा है। ट्विटर भी लोकल ट्विटर है, दूसरा बनाएंगे तो उससे ज़्यादा महंगे वाले लगाएंगे। ये तो एक्सपेरिमेंट के लिए सब किया है, देखते हैं कैसा साउंड करता है। तो मैंने ये सारे पाइप लगा दिए हैं, 5.5 इंच की लंबाई वाले 6 पाइप लगा दिए हैं। एक बॉक्स में 2 पाइप आएंगे, इस तरह से ये सारे पाइप लगा दिए हैं। तो अभी ये काम ख़त्म हुआ, तो अभी मैं उसको घुमा के दिखा देता हूँ ये कैसा दिखता है। मैं घुमा के आपको दिखा दूँगा। उस तरह से ये पाइप के सारे होल बन गए हैं। इसके लिए 2, इसके लिए 2, और ये मिड रेंज के स्पीकर के लिए 2। ये ट्विटर के लिए भी मैंने यहाँ से उसका कटिंग काट दिया है, जिसमें ट्विटर फिट हो जाएगा। ट्विटर थोड़ा ऊपर रहता था, इसलिए मैंने ये बना दिया उसका शेप, तो नीचे से फिट हो जाएगा। तो अभी ये काम ख़त्म हुआ, उसके बाद मैं आगे का वीडियो बनाऊँगा।